नमस्कार दोस्तों, सुरुचि एवं किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सूजी की गुजिया। तो चलिए देखते हैं। सूजी की गुजिया बनाने के लिए हम लेंगे बारीक सूजी। यहाँ पे 2 कटोरी लेंगे। सूजी को मैंने अच्छे से छान के लिया है। यहाँ पे हम बारीक सूजी लेंगे। सूखा हुआ नारियल लेंगे 1 कटोरी, उसे कद्दूकस कर लिया है। पीसी हुई चीनी लेंगे 1.5 कटोरी। देसी घी लेंगे, खसखस, इलायची पाउडर, मैदा लेंगे 1 कटोरी। तलने के लिए घी लेंगे। सबसे पहले मैंने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है। उसमें डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल 1 कटोरी। इसे हम भून लेंगे। यहाँ पे हमें इसे थोड़ा सा ब्राउन कलर आने तक भून लेना है। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। इसे ब्राउन कलर आने लगा है। गैस को बंद कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल के लेंगे। अभी उसी कड़े में हम घी डाल देंगे 2-3 चम्मच। घी को थोड़ा गर्म होने देते हैं। घी गर्म हो चुका है। अब हम उसमें डाल देते हैं बारीक सूजी। सूजी को हम भून के लेंगे। हमें इसे हल्का सा ब्राउन कलर आने तक भून लेना है। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और लगातार चम्मच चलाते रहेंगे। यहाँ पे घी थोड़ा कम लग रहा है तो मैं और घी ऐड कर देती हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अगर आपको ज़्यादा घी खाना पसंद है तो आप और थोड़ा घी ऐड कर सकते हो। अभी इसे अच्छे से हल्का ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे खसखस 2 चम्मच। इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं। अभी इसे अच्छे से कलर आ चुका है। गैस को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने देंगे। एक सर्विंग बाउल लेंगे, उसमें डाल देंगे 1 कटोरी मैदा। इसमें ऐड कर देंगे 1 चम्मच देसी घी। यहाँ पे हम आटा गूंदने के लिए गुनगुना पानी लेंगे। यहाँ पे मैंने गुनगुना पानी बना लिया है। इसे ऐड कर देते हैं। हमें यहाँ पे गुनगुना पानी ही लेना है। अभी हम इसका आटा गूंद लेते हैं। हमें यहाँ पे मीडियम आटा गूंदना है। इसके ऊपर एक ढक्कन रख देते हैं और 10 मिनट के बाद देखते हैं। भुनी हुई सूजी और भुना हुआ सूखा नारियल अच्छे से ठंडा हो चुका है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पीसी हुई चीनी 1.5 कटोरी। हमें इसे ठंडा ही होने देना है, वरना हमारी जो चीनी है उससे इसमें पानी छूट सकता है। यह अच्छे से मिक्स हो चुका है। इलायची पाउडर डाल देते हैं। आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी और थोड़ी ऐड कर दीजिए। 10 मिनट हो चुके हैं। ढक्कन निकाल के लेते हैं। इसे थोड़ा सा मसल के लेंगे। अभी हम इसका लोहिया बना के लेंगे। अभी हम इस लोहे को गोल बेल के लेंगे। लोहे को हम मीडियम थिकनेस में बेल के लेंगे। हम यहाँ पे इसे जाड़ा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं बेलेंगे। इस साँचे से हम गुजिया बना के लेंगे। मैंने इस तरह से इसे अच्छे से बेल के लिया है। अब हम इसे हाथों पर इस तरह से रख लेंगे और इसके बीच में भर देंगे स्टफिंग जो हमने बना के ली है। अभी दोनों जो बाजू है उसे अच्छे से इस तरह से पैक कर लेंगे और थोड़ी स्टफिंग यहाँ से भी हम भर सकते हैं। इसे पैक कर लेते हैं। सभी साइड से हम इसे अच्छे से दबाकर पैक कर लेंगे ताकि वो फूटे नहीं। अब हम इसे साँचे पे इस तरह से रख लेंगे। साँचे को प्रेस कर लेंगे। इसे निकाल के लेते हैं। ये जो बाकी का बचा हुआ आटा है उसे फिर से हम ऐड कर देंगे आटे में। इस तरह से हम इसे हल्के हाथों से निकाल के लेंगे। इस तरह ये बन चुकी है।
अगर आपका आटा थोड़ा सा पतला हो तो आप यहाँ पे मैदे का पलथन लगा सकते हो। और एक बना के देखते हैं। इस तरह से इसे भर लेंगे। हमें यहाँ पे दोनों टोकों को अच्छी तरह से पैक करना है, वरना हमारी गुजिया फूट सकती है। इस तरह से हम इसे प्रेस कर लेंगे। इसमें और थोड़ी जगह है तो और थोड़ा सा स्टफिंग भर देते हैं और इसे पैक कर लेते हैं। हम इसे अच्छे से प्रेस करके लेंगे। अभी हम इसे रख देंगे साँचे पर और इसे कट कर लेंगे। अगर आपके पास यह साँचा नहीं हो तो एक कटर चम्मच आता है, उससे भी आप इसे कट कर सकते हो। इसे प्रेस कर लेंगे और इसे हल्के हाथों से निकाल के लेंगे। इसी तरह से बाकी बची हुई गुजिया बना लेंगे। अभी घी को गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है। इस तरह से मैंने बाकी बची हुई गुजिया बना ली है। घी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं गुजिया। आप यहाँ पे देसी घी भी ले सकते हो या फिर डालडा। गुजियों को हम अच्छे से ब्राउन कलर आने तक तल के लेंगे दोनों साइड से। अभी हम इसे पलट के लेंगे। हम इन्हें ब्राउन कलर आने तक तल के लेंगे और यहाँ पे हम गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। ये अच्छे से तल चुकी है दोनों साइड से। प्लेट में निकाल के लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से तल चुकी है ये। अभी और दो गुजिया मैं डाल के दिखाती हूँ आपको। अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पे तल के लोगे तो ये बाहर से जल्दी से ब्राउन हो जाएगी, लेकिन अंदर से वो अच्छे से तलकर नहीं निकलेगी और उसका स्वाद भी अच्छा नहीं आएगा। इसलिए हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही तल के लेंगे। इस तरह से मैंने इसे तल लिया है। इसी तरह से बाकी बची हुई गुजियों को तल लेते हैं। बची हुई स्टफिंग को हम एक कंटेनर में भर के रखेंगे और 10-12 दिन तक हम इसका यूज कर सकते हैं और कभी भी हम इसकी गुजिया बना सकते हैं। तैयार है हमारी गुजिया। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।